शहर के पास वाले जंगल में एक विशाल पेड़ था जिसकी बड़ी बड़ी टहनियों पर अनगिनत हरे भरे पत्ते और सेब लगे हुए थे। पक्षी इस पर बैठकर चहचहाते रहते थे। टिंकू रोज स्कूल के बाद पेड़ के पास आता और इसके मीठे मीठे सेबों का मजा लेता था। वह इसकी टहनियों पर चढ़ता उतरता और घंटों तक पेड़ों के साथ अपनी सारी बातें साझा करता था। अपने भविष्य की योजनाओं के बारे में भी चर्चा करता था। जब वह थक जाता तो इसकी छाया में आराम करता। पेड़ उसकी बातें बहुत ध्यान से सुनता था और टिंकू का साथ उसे बहुत प्यारा लगता था। टिंकू हमेशा इस बात की तारीफ करता था कि पेड़ के पास साफ बहता पानी, उगता सूर्य, चहचहाते पक्षी और ठंडी ताजी हवा बहती रहती है। परंतु ऐसा वातावरण उसके शहर में नहीं था। समय बीतता गया तथा उनकी मित्रता और गहरी होती गई। अब प्रतिदिन बड़ी उत्सुकता से टिंकू का इंतजार करता था। लेकिन जैसे जैसे टिंकू बड़ा होता गया, उसके नए नए दोस्त बनते गए और उसने जंगल में आना कम कर दिया। पेड़ उसकी राह देता रहता और उदास भी रहने लगा था। एक दिन टिंकू ने अपनी इच्छा व्यक्त की कि वह बहुत सारा पैसा कमाना चाहता है, तो पेड़ ने उसे अपने सारे सेब दे दिए। बहुत दिनों तक टिंकू वापस नहीं आया। अब तक तो वह बहुत बड़ा हो गया था और उसकी शादी भी हो गई थी। वह पेड़ के पास उदास होकर बैठ गया। पेड़ पूछने पर बताया कि उसको अपने परिवार के लिए घर बनाना है, परंतु उसके लिए उसके पास पैसे नहीं है। पेड़ ने उसे सुझाव दिया कि वह उसकी सारी टहनियां और तना काट कर ले जा सकता है और उनके लिए घर बना सकता है। टिंकू पेड़ के इस प्यार और त्याग को नहीं समझ पाया। उसने पेड़ काट दिया और जंगल में केवल एक फूल ही शेष रह गया। अब कोई भी पक्षी पेड़ के पास नहीं आता था क्योंकि वह वहां पर उनके बैठने और घर बनाने की कोई जगह नहीं थी। धीरे धीरे जंगल के सभी पेड़ कटने लगे, उसकी जगह बड़ी बड़ी इमारतें बनने लगी। अब तो पेड़ बिल्कुल अकेला हो गया था। फिर बहुत वर्षों बाद टिंकू आया। अब तक वह बूढ़ा हो गया था। उसे सांस लेने में भी बहुत परेशानी होने लगी। पेड़ कटने से चारों तरफ प्रदूषण फैल गया हुआ था और जंगल में रहने वाले जीव जंतु भी बेघर हो गए थे। अपने घर के लालच में लोगों ने जंगल को काट दिया और उसका परिणाम सभी को प्रदूषण के रूप में भुगतना पड़ रहा है। अब टिंकू को अपनी गलती का बहुत पछतावा हो रहा है। थैंक यू।